आज की वीडियो में हम बात करने वाले हैं ब्रेटानिल सिरप के बारे में। ब्रेटानिल सिरप एक मेडिसिन है जो सांस की नाली को खोलने में मदद देती है। ये खास तौर पर बहुत सी अहम बीमारियों के इलाज में इस्तेमाल किया जाता है, जैसे कि दमा यानी अस्थमा, सांस की तकलीफ और वीजिंग को कम करने के लिए इस्तेमाल किया जा सकता है। इसके अलावा ब्रोंकाइटिस यानी फेफड़ों की सूजन और खांसी में आराम के लिए इस्तेमाल किया जाता है। सांस की नालियों में रुकावट यानी कि रिस्पिरेटरी ऑब्स्ट्रक्शन, हवा के बहाव को भी बेहतर करने के लिए इस्तेमाल किया जा सकता है। बच्चे या बड़े जैसे सांस लेने में दुश्वारी हो, सांस आसानी से लेने में मदद देता है। तो इस सिरप को ब्रोंकोडायलेटर के तौर पर काम करता है और साल्ब्यूटामोल पर मुश्तमिल होता है, जो कि फेफड़ों की नालियों को फैलाता है।